अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त भाई शौकीन खैर आफियत के साथ होंगे। तो भाई आप लोगों के सामने हमारे फार्म का काफ गोट एंड कैटल फार्म एंड अजवा गोट पॉइंट का माशाल्लाह माशाल्लाह मोस्ट फेवरेट एंड मोस्ट डेंजरस यानी कि लॉन्ग टेल मौजूद है, जिसका नाम हम लोगों ने बड़े दिल से जो है बजूका रखा है। काफ़ी यूनिक और एंटीक नाम है, क्योंकि भाई माशाल्लाह बच्चे की क्वालिटी आप देखें, बच्चे की जो है झालर आप चेक करें और सिंग तो भाई इसका जवाब ही नहीं है। और मज़े की बात ये कि जिस क्वालिटी का ये बच्चा है ना शौकीनों, ये 1 साल आगे जाने की वर्थ रखता है, 1 साल आगे जाने का हक रखता है कि इसको 2026 तक पाला जाए और इसकी क्वालिटी को निकाला जाए कि यार इसकी कितनी कैपेसिटी इसके अंदर मौजूद है। वो तो आप इसकी खाल से अंदाज़ा लगा रहे होंगे माशाल्लाह माशाल्लाह। तो बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला इसकी फार्म की वीडियो आने वाली है, वो